तरह से देखते हैं विदेश मंत्री के इस बयान को, किस तरह से आंकते हैं आप? देखिए रोहित, जैसे कि चर्चा में लगातार हम लोग इस बात का अंदेशा जता रहे थे। अवधेश जी, आपको भी याद होगा लखनलाल जी की क्या वाकई जो बात हुई है दीवार के चार दीवारी के बीच में सलमान खुर्शीद और पाक प्रधानमंत्री के बीच, क्या उसका खुलासा सलमान आखिर करेंगे? वो अंदेशा हमारा सही निकला कि उन्होंने कुछ नहीं कहा। और जितने असहज फिर से एक बार वो मीडिया से बात करते हुए, मुखातिब होते हुए दिखाई दिए अवधेश जी, जब वो कह रहे थे कि यहां तमाम दुनिया भर से जियारत करने आते हैं, उन्होंने वो भी यहां आए हैं कहा, उन्होंने उनका नाम नहीं लिया। हमें बिटवीन द लाइंस पढ़ना चाहिए। लखनलाल जी, आप देखेंगे कि वो किसी भी तौर पर शिष्टाचार की बात जरूर हो रही है, लेकिन कोई बहुत सम्मान देकर उन्होंने कोई भी ऐसा वक्तव्य नहीं दिया और बात की उन्होंने उचित समय पर बात होगी। तो मैं लखनलाल जी आपसे ये जानना चाहता हूं, क्या यह अनुचित होता आज अगर वो इस मामले में बात अगर हुई है, और अगर होती और वो सार्वजनिक करते, तो ये अनुचित होता कि आज ये सारी बातें करते हो? देखिए, देश का वातावरण देखते हुए ये अनुचित होता जी। मैं केवल एक ही लाइन में इसका उत्तर देता हूं कि देश का वातावरण देखते हुए ये बिल्कुल अनुचित होता कि वो इस समय उनसे विशेष मुद्दों पर कोई बातचीत करें। तो फिर 2-3 घंटे क्या हुआ होगा लखनलाल जी, ये भी तो सोचिए ना। लेकिन लंच वो 2-3 घंटे का लंच नहीं है, वो थोड़ी देर का लंच है। औपचारिक रूप से उनके स्वागत में जो हम लोगों की राजनयिक प्रथा है कि जब कोई एक प्रतिष्ठित व्यक्ति आए तो भाई उसे भोजन करा दो, लेकिन उसमें मेरे ख्याल से खुर्शीद जी ने ये कोशिश की होगी कि कोई विशेष मुद्दा सामने ना आए, क्योंकि वो ये न तो झूठ बोलना चाहेंगे इस वक्त, और उन्हें देश का सामना करना है। उनके सामने भी इलेक्शन आ रहा है जी, उनके सामने खड़ा हुआ है इलेक्शन, और सारी कोशिशें इस वक्त हर पार्टी की यही हो रही हैं कि हम अगले इलेक्शन में जीत लें जी। तो वो देश का सामना करना चाहिए। कमोवेश यही स्थिति हमारे यहाँ भी है। कहा जा रहा है कि समय पूर्व भारत में भी चुनाव हो सकते हैं। आहट सी लग रही है। नहीं, मैं तो कह रहा हूँ आपसे कि सबके सामने ये सवाल है, तो वो देश का सामना करना है उनको, तो वो इस समय को समुचित समय नहीं समझते बातचीत का पाकिस्तान से, लेकिन रास्ता खोलना चाहते हैं। अवधेश जी, अगर आपसे जिस तरह से मनीष ने जिस तरह से कहा कि सलमान खुर्शीद ने जो बात कही, जो बयान दिया, उन्होंने ये मैसेज भी दिया कि हाँ, उन्होंने कोई बहुत ज्यादा आदर भरे शब्दों का इस्तेमाल नहीं किया, बहुत ज्यादा उन्होंने वो कहा, वो भी यहाँ आए, हाँ, उनका नाम तक लेना मुनासिब नहीं समझा। तो क्या ये कहा जाए कि सलमान खुर्शीद भी देश की जनता का मूड भांप गए और उसी वजह से इस तरह का बयान दिया? नहीं, ये तो स्वाभाविक है, लेकिन मेहरोत्रा साहब का सम्मान करते हुए भी मैं उससे असहमति प्रकट करूंगा। जैसा ये कह रहे हैं कि 2 घंटा जो है वो उसमें केवल चिकन का स्वाद और मटन का स्वाद और बाल बच्चों का हाल चाल पूछ रहे होंगे, क्योंकि हमारे सामने ये तस्वीर नहीं है कि उन 48 लोगों में या 50 लोगों में कितने परिवार के हैं, कितने उनके अधिकारी हैं, ये तस्वीर स्पष्ट नहीं है। लेकिन बिल्कुल, बल्कि मैं तो ये कह रहा हूं कि सलमान साहब अगर आके ये बात इस समय बोलते कि ठीक है भोजन पर बुलाया था, लेकिन थोड़े बहुत जो मुद्दे हैं उस पर तो चर्चा तो हुई ही है, वो स्वाभाविक रूप से होती है, तो इसमें कोई गड़बड़ी भी नहीं होती और इससे देश में अच्छा ही मैसेज जाता है। इसलिए मैं इसको, दूसरा यह है कि अपना आकलन है कि ये बोलते तो अनुचित होता, उचित होता, ये अपना अपना अलग आकलन है। कोई अनुचित नहीं होता और ना अनुचित हुआ है। इतने देखिए, जब जरदारी साहब आए थे, मेहरोत्रा साहब, तो केवल प्रधानमंत्री के साथ वो 40 मिनट बैठे थे और 40 मिनट में ही इतनी बातचीत हुई कि दोनों आके बाहर बयान दिए, हमारे विदेश सचिव ने बयान दिया, उसी में प्रधानमंत्री को निमंत्रण भी मिल गया और एक निजी यात्रा धीरे धीरे अनौपचारिक सरकारी यात्रा में परिणत हो गई थी। तो उसी को एक पुनरावृत्ति, अपने यहाँ उनके चुनाव हैं, उसमें उनको संदेश देना है। यही प्रधानमंत्री के नेतृत्व में सरकार चल रही है, इनकी अभी विदेश नीति पर कोई सफलता नहीं है। भारत में आके एक स्टेट्समैन के रूप में हम काम कर सकते हैं, यह भी संदेश देना था। बहुत सारी है, अमेरिका से सहयोग बनाए रखना है, बहुत सारी बातें इसमें हुई। और एक जो महत्वपूर्ण बात पर हम लोगों का शायद ध्यान नहीं जा रहा है वो ये है कि पाकिस्तानी प्रधानमंत्री ने अभी तक कोई बयान नहीं दिया है। इसलिए देखना पड़ेगा कि वो पाकिस्तान की भूमि पर उतर के क्या बयान देते हैं इस संबंध में। ये भी इस पर नजर रखना बहुत जरूरी होगा। यहाँ उन्होंने कोई बयान नहीं दिया होगा, इस पर भी पहले से सहमति हुई होगी। अवधेश जी, अभी इन सारे लंच डिप्लोमेसी के बाद मुझे जो लगता है रोहित, लखनलाल जी,
कि अब सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरह से आक्रोश हो रहा है जयपुर से लेके अजमेर तक, अब यह सुनिश्चित करना होगा कि पाक प्रधानमंत्री के काफिले पर किसी भी तरह का कोई अवरोध ना आए, जिसको लेकर अगर जरा भी उसकी संभावना नहीं है, उसकी संभावना नहीं। आक्रोश है अवधेश जी, आक्रोश है। अगर बीच में भी कुछ आंदोलनकारी या लोग आ जाते हैं तो मेरे ख्याल से ये बहुत बड़ी घटना होगी, जिसको लेकर पाकिस्तान पूरी सुरक्षा व्यवस्थाएं देखिए।